Okay, so let's do some graphs which are called PV diagrams. On the y-axis have pressure, and on the x-axis have volume. The direction of the arrow shows the process. That is, if I'm showing the arrow this side, that means the process is going from A to B, and then from A to C, from A to D, from A to E. So look at the direction of the arrow. Now see, if we look at the process AB, it's a horizontal line parallel to the x-axis. From A to B, it's horizontal. Horizontal, that means it's parallel to the x-axis. If it's parallel to the x-axis, that means the pressure is constant. If it's constant, then the process is called isobaric. Isobaric. Now, why is it expansion? Because if you see at point A, the volume is less, and at point B, the volume is more. The volume is on x-axis. From A to B, the process goes, that means the volume is increasing, and that is why we are calling it expansion. But the pressure is constant. Why is the pressure constant? Because the line AB is parallel to x-axis. Look at AC. Now AC is a curve. AC is a curve. AC is isothermal expansion. That means temperature is constant along AC. Temperature is constant along AC. So here I can say temperature is constant. So this is the curve for isothermal expansion. That is AC. This is pressure is constant. That is along AB. AD. AD is reversible adiabatic expansion. So AD is adiabatic, that means Q is equal to zero. That means there is no heat exchanged between system and surroundings. Neither heat comes in nor heat goes out. And AE, AE is parallel to the y-axis. Right? AE is parallel to the y-axis, and hence, it is isochoric because the volume is constant along AE. So I can say here, volume is constant. So along AE, volume is constant because the line is parallel to the y-axis. Since volume is constant, it is called isochoric process. We cannot call it expansion now or compression because the volume is constant. Sir, AC or AD में मुझे difference नहीं समझा. AC and AD are two different curves, but if you see the slopes are different. Why are the slopes different? Because AC is isothermal and AD is adiabatic. Right? Isothermal के लिए equation is AB is equal to constant. This is the equation for isothermal process. Now, if you differentiate and find out the slope, why am I talking of slope? Because it's a graph. I can find out the slope. Mathematically, if you find out the slope is nothing but dB upon dB. This is called slope. According to mathematics, that is change in the parameter on y-axis, that is pressure is the parameter on y-axis for our example, and change in parameter on the x-axis, volume is the parameter plotted along the x-axis. So if I calculate the value of dp by dv, I get the slope of the curve AC, right? So the slope of the curve AC will come out. Similarly, if I use the equation for adiabatic expansion or adiabatic process, reversible adiabatic process,
this is a equation for reversible adiabatic process. Again, if I found out the value of dp by dv, if I find out the value of dp by dv, again I get the value of slope for the curve of adiabatic process. In that, I'll get to see that the slopes are different. So you get AC and AD as two different curves. So the slope of AD is more negative than. Differentiate करोगे तो आ जाएगा. DP by DP निकालोगे ना, तो आ जाएगा. Do you want me to show that differentiation? No, sir. Okay. Sir. सर ये जो थर्मोडायनेमिक्स के नोट्स है सर, ये हमें फिजिकल में ही कंटिन्यू करना है या इसका भी अलग कुछ नोट? फिजिकल फिजिकल ओके. सिर्फ ऑर्गेनिक के लिए एक अलग नोटबुक रखो हमेशा. ओके ओके. सो रिमेंबर द प्रोसेसेस, आई मीन द ग्राफ्स, ये ऐसा आपको हम लोग दिखा सकते हैं. टीवी डायग्राम इज द मोस्ट कॉमन representation when you show a graphical form. Okay, now don't write, just observe. Later I'll tell you when to write. Okay, coming to the zeroth law of thermodynamics. Zeroth law of thermodynamics. What is the doubt? AB. Graph. See, these are different graphs for different processes which we did just now. So if I show AD, now what is Q? Q is heat exchanged. Because heat exchange is zero, we are calling it an adiabatic process, which I just now said, right? This one. This is for a reversible adiabatic process. And for whether it is reversible adiabatic or irreversible adiabatic, remember Q is always zero for adiabatic process. So this Q is equal to zero is a necessary condition for adiabatic process. That is, no heat should come in or go out. So Q is equal to zero is the necessary condition for adiabatic process. And temperature is equal to constant is a necessary condition for isothermal process. Q is heat exchange. Zeroth law of thermodynamics, it is more or less common sense. If two systems are separately in thermal equilibrium with a third system, then the two systems are also in thermal equilibrium with each other. Let's understand the example. You have one A as a body, B as another body, and C as another body. Let's say A, B, and C are connected the way it's shown in the diagram. Now, let's say if A and C have the same temperature, A and C have the same temperature, and B and C also have the same temperature. That means A and B both have the same temperature. That means temperature of A is same as temperature of B, and also that is same as temperature of C. That means the three bodies are in thermal equilibrium with each other because every body has the same temperature. Now, let's understand this example. I have a container which is divided into two compartments. So these are two individual segments or compartments within the same container. Now, how have I prepared the compartments? I have put one separation, there is a boundary between the two. This boundary separates one segment from the other. And this boundary is an adiabatic wall, right? This boundary is adiabatic, also called insulating.
it's made up of insulating material, which means that heat can neither flow in or flow out. Now see, why am I saying this? Because the temperature of body A, I mean segment A, is TA, which is a different value. And similarly, the temperature of system B is also different. So TA is not equal to TB. ये एग्जांपल होता नहीं है बुक्स में ये इसके लिए आई एम गिविंग टी ए इज नॉट सेम एज टी बी टेम्परेचर्स ऑफ द टू कंपार्टमेंट्स आर डिफरेंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज में आ सकता है मल्टीपल चॉइस करेक्ट में इसके लिए मैं दे रहा हूं सो यूजुअली व्हाट वी फील इज दैट फॉर थर्मल इक्विलिब्रियम द टेम्परेचर्स ऑफ बोथ द सिस्टम्स मस्ट बी आइडेंटिकल ऐसा हमें लगता है जैसे यहां लिखा भी मैंने ऊपर वही है बट दैट इज नॉट द ओनली केस दैट इज ओनली वन पॉसिबिलिटी दिस इज ओनली वन पॉसिबिलिटी दैट टेंपरेचर ऑफ ए इज सेम एज टेंपरेचर ऑफ बी व्हिच इज सेम एज टेंपरेचर ऑफ सी एंड दैट इज व्हाई ए बी एंड सी आर सेड टू बी इन थर्मल इक्विलिब्रियम ये जो है ना ये एक पॉसिबिलिटी है बस दूसरी पॉसिबिलिटी ये है तो आपको दोनों पॉसिबिलिटीज पता होनी चाहिए थर्मल इक्विलिब्रियम की सो दिस पॉसिबिलिटी इज समथिंग डिफरेंट बिकॉज़ टेंपरेचर्स आर नॉट सेम TA is not same as TB. But still I am saying that the system is in thermal equilibrium. Why so? Let's understand this. The wall outside the two compartments is adiabatic. That means whatever is marked, the full boundary is adiabatic. Whether it is the boundary between two compartments or the boundary which is outside the whole system. All types of boundaries in this are completely adiabatic, thereby preventing any flow of heat in or out. Hence, there is no transfer of heat at all. Also, there is no transfer of work because there is no movable piston. Neither are you compressing it with the help of something else. Neither is there a spring attached. That means no possibility of work exists, no possibility of heat exists, and that is why purely it is an example of isolated system. No work, no heat, and also no possibility of mass transfer. So it is purely an example of isolated system. But then within the system itself, I have two separate compartments, and each compartment has a different temperature. But now see, this is also an example of thermal equilibrium. Why? Because the temperature of compartment A does not change with time. Remember yesterday when I defined thermal equilibrium, I said temperature should not change with time. That is what is happening here. Temperature of body, I mean segment A, is not changing with time. It is going to be TA only. No change in temperature is occurring because there is no possibility of heat or work. Similarly, TB, that is temperature B, also will remain constant with time. That is also not changing. That means individually kya hai, temperature is constant hai. Temperatures mein koi bhi farak nahi aa raha hai. Because there is no change in the temperatures, we say that this entire system is in thermal equilibrium. Okay. So the two systems are in thermal equilibrium even though temperature A is not equal to temperature B. So A and B are in thermal equilibrium. Now, if the boundary between the two compartments is conducting, if the boundary between the two compartments is conducting, that means no longer is it adiabatic now. Now it can transfer heat. It is conducting, also called diathermal. Remember, these are terms which you have to remember. Diathermal is also another term for conducting. So if that boundary is conducting between these two compartments, then what will happen? Obviously, it will depend on which compartment has a high temperature and which compartment has a low temperature. Let's say if TA is more than TB. Now, because this boundary is now conducting, heat flow can occur. If heat flow occurs, heat will flow from that compartment which has a higher temperature to that compartment which has a lower temperature. So if TA is more than TB, the flow of heat will be in this direction.
right? The flow of heat will be in this direction. Eventually, what will happen? Eventually, because of that difference in temperatures, the heat flow will occur through the diathermal wall, and after some time, probably after 10 minutes, 8 minutes, 15 minutes, after some time, both the segments will have the same temperature. So again, we can say that it has achieved thermal equilibrium. Now again, we will say that A and B are in thermal equilibrium because now both A and B will achieve one particular temperature. That temperature will remain constant with time. Once both of them have achieved one temperature, that temperature will no longer change. Why will it no longer change? Because this boundary is still adiabatic. This one. The external boundary outside the whole cylinder is still adiabatic. So, कोई possibility नहीं है वहाँ से heat transfer होने की. तो इसके लिए फिर से वो थर्मल इक्विलिब्रियम में आ जाएगा क्योंकि जो टेम्परेचर है राइट टेम्परेचर जो है टी ए एंड टी बी वो एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे. टेम्परेचर टी ए और टी बी जो है वो एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे. क्यों बराबर हो जाएंगे? वो इसलिए बराबर हो जाएंगे क्योंकि जो हीट फ्लो हुआ कंपार्टमेंट ए से लेके कंपार्टमेंट बी तक वो हीट फ्लो इसलिए हुआ इन ऑर्डर टू इक्वलाइज द टेम्परेचर इन ऑर्डर टू मेक द टेम्परेचर थ्रू आउट यूनिफॉर्म इन साइड द एंटायर सिस्टम. और ऐसा क्यों हो पा रहा था? ऐसा इसलिए हो पा रहा है बिकॉज द बाउंड्री बिटवीन ए एंड बी हैज बीन मेड कंडक्टिंग नाउ एंड बिकॉज ऑफ दैट बाउंड्री हीट फ्लो इज टेकिंग प्लेस फ्रॉम द compartment which has high temperature to the compartment which has low temperature. So in both cases we have thermal equilibrium. Pehle agar wall adiabatic hai ye wala to bhi thermal equilibrium hai kyunki temperatures change nahi ho rahe hain time ke sath sath. Aur agar maine wall ko conducting bana diya to bhi kuch time ke baad thermal equilibrium mein aa jayega kyunki pure system ka temperature ek ho jayega A aur B ka. So both are possibilities of thermal equilibrium. Par adiabatic mein kaise hua tha? Haan adiabatic में thermal equilibrium कैसे है? कौन सा बोल रहे हो? बीच वाला वाल की ये वाला वाल बाहर वाला वाल? सर बीच वाले में. हाँ वो इसलिए हो रहा है बीच वाला वाल अगर adiabatic है तो कोई heat flow नहीं हो रहा है कहीं पे भी. But ये जो temperature TA है वो value तो constant ही है ना. That value is not changing with time. तो segment A जो है compartment A जो है उसका temperature TA पहले भी था. आप एक घंटे बाद देखोगे तो भी टी ही रहेगा. पांच घंटे बाद देखोगे तो भी टी ही रहेगा. सर बाहर की वाला डायबिटिक है ना? बाहर की हाँ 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 डायबिटिक है. ये भी डायबिटिक है. इसके लिए तो कोई टेम्परेचर चेंज नहीं हो पा रहा है ना. हाँ ठीक है. मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ टी और टी बी सेम नहीं है. टी ए इज नॉट इक्वल टू टी बी. बट सर वो इसमें होगा ना जहाँ पर कंडक्टिंग होगी. हाँ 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 लेकिन क्या बोल रहा हूँ मैं कि टीए भले टीबी का इक्वल ना हो फिर भी ये थर्मल इक्विलिब्रियम का एग्जांपल है क्योंकि टीए का वैल्यू चेंज नहीं हो रहा है टाइम के साथ साथ. सिमिलरली टीबी का वैल्यू भी चेंज नहीं हो रहा है टाइम के साथ साथ. और क्यों नहीं हो रहा है? वो इसलिए नहीं हो पा रहा है बिकॉज जो एक्सटर्नल बाहर का वॉल है वो भी पूरा अडायबेटिक है. सो द वैल्यू ऑफ टीए इज नॉट सेम एज टीबी. ओके द वैल्यू ऑफ टीए इज नॉट सेम एज टीबी. मतलब दोनों इंडिविजुअली थर्मल इक्विलिब्रियम में है ना? yeah. एक साथ नहीं है ना? नहीं इंडिविजुअली ये सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में है बिकॉज़ हमारा तो ये पूरा सिस्टम है ना. हमारा क्या है ये दिस एंटायर थिंग इज कॉल्ड द सिस्टम. तो एक दूसरे के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम ए और बी नहीं कर रहे हैं बट द सिस्टम ओवरऑल इज इन थर्मल इक्विलिब्रियम बिकॉज आवर सिस्टम इज व्हाट जो हम लोग डिफाइन करेंगे. क्या है वो हमारा? वो ये पूरी चीज है. दिस एंटायर थिंग इज आवर सिस्टम. So the system is in thermal equilibrium because temperatures are not changing. All right. चलो ये तो जरूरत का हो गया. थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब समझाना था मुझे. जरूरत का वही होता है. Now let's go to the part which is this thing. क्या बोलते हैं? Mathematical. Okay. Let's go to the next part. अभी आप लिखो मत क्योंकि ये क्या बोलते हैं जब ही खत्म हो जाएगा ना तभी लिख लेना. अभी मत लिखो. अभी बस सुनो.
अभी थोड़ा थोड़ा आपको मैथमेटिकल पोर्शन में ये करना पड़ेगा। All right. First law of thermodynamics. कौन सा ऑप्शन स्विच ऑफ करना है सर? एनोटेशन वाला वो किधर है सर? सेटिंग्स में रहेगा जूम पे। जूम की सेटिंग्स में? यस सर। बट ये क्या हो रहा है, ये कौन लिख रहा है सर? कोई तो पता नहीं सर। वेट, जो लिखा हुआ है आप अगर उस पर क्लिक करोगे तो शायद से दिखेगा आपको किसने लिखा है। Let me see. Annotation करके Zoom में तो यहाँ पे settings में नहीं दिख रहा है कुछ भी। सर स्क्रीन शेयर चालू करोगे ना आप तब दिखेगा। हाँ हाँ सर, स्क्रीन शेयर करने के बाद आता ऑप्शन। स्क्रीन शेयर करके बाद आता है? सर ऑफ कर दो वो एनोटेशन वाला। हाँ वो मिलना चाहिए ना, किधर है? अच्छा ये वाला डिसेबल एनोटेशन फॉर अदर्स, दिस वन? यस सर। हाँ सर। ओके हाँ कर दिया। ऑलराइट, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, इट इज नथिंग बट द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। These are the statements, different ways of writing the same law, right? Total energy of a system is conserved, conserved का मतलब constant भी होता है, or we can say that total energy is constant because the energy can be transformed from one form to another form. This is also a way of representing the first law. Now, let's come to the mathematical part, which is more important to us, because questions will be based on mathematical portion. Delta U is equal to Q plus W. This is the mathematical representation of first law of thermodynamics in chemistry, not in physics. This is in chemistry. अभी इसका मतलब क्या है? यहाँ पे एक-एक टर्म का मतलब लिखा है। कल मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जब भी डेल्टा दिखे, डेल्टा का मतलब होता है चेंज, मतलब फाइनल वैल्यू माइनस इनिशियल वैल्यू, बस उतना ही होता है उसका मतलब। किसी भी चीज के आगे डेल्टा लगा देंगे मतलब यही है, फाइनल वैल्यू माइनस इनिशियल वैल्यू। डोंट डू इनिशियल माइनस फाइनल, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रिकॉशन दैट यू हैव टू टेक। कुछ लोग इनिशियल माइनस फाइनल कर देते हैं, ऐसा कभी भी करना नहीं है, चाहे वो कुछ भी हो जाए, आपको हमेशा फाइनल वैल्यू माइनस इनिशियल वैल्यू ही करना है डेल्टा निकालने के लिए। सो डेल्टा यू इज ऑल्सो डिनोटेड बाय डेल्टा ई, दैट मीन्स वॉट? कुछ बुक्स में U लिखते हैं और कुछ बुक्स में E लिखते हैं। That is the meaning of internal energy. Internal energy का कल हम लोगों ने किया था। Energy, total energy, which is because of the potential and kinetic energies of a system, is called internal energy. Right? So internal energy is because of the potential and kinetic energies of the system. For example, उसके अंदर जो भी molecules घूम रहे हैं, हिल रहे हैं, नाच रहे हैं, जंप कर रहे हैं, तो वो मॉलिक्यूल्स का जो मोशन है दैट इज काइनेटिक एनर्जी, और जो बॉन्ड्स है मॉलिक्यूल्स के बीच में वो बॉन्ड्स की वजह से पोटेंशियल एनर्जी, बॉन्ड्स के अंदर एनर्जी है ना, तो वो बॉन्ड्स की वजह से हम लोग बोलते हैं पोटेंशियल एनर्जी। सो सम ऑफ पोटेंशियल एंड काइनेटिक एनर्जीज इज कॉल्ड द इंटरनल एनर्जी। इंटरनल एनर्जी को यू से डिनोट करते हैं और कुछ बुक्स में ई से भी डिनोट करते हैं। So delta U is change in internal energy of system. Q is the heat exchanged. It could be inflow or outflow.
work done is W. Work done could be by the system, work done could be on the system. DQ अगर बोलेंगे, हाँ, अब इसी लॉ को ना ऐसे भी लिखा जाता है. अब ये मैक्रोस्कोपिक सिस्टम के लिए है और ये माइक्रोस्कोपिक सिस्टम के लिए है. What is the meaning of that? मैक्रोस्कोपिक सिस्टम मतलब थोड़ा ज्यादा बड़ा वाला सिस्टम जो हम लोग अपनी आंखों से देख सके. एंड माइक्रोस्कोपिक सिस्टम मतलब क्या? ऐसा सिस्टम जो बहुत छोटा सा पार्ट हो. फॉर एग्जाम्पल एक मॉलिक्यूल या एक एटम या एक छोटा सा पोर्शन ले लिया मैंने सिस्टम का, तो उसको बोलेंगे माइक्रोस्कोपिक पार्ट ऑफ द सिस्टम. एक पोर्शन सिस्टम का एक छोटा सा टुकड़ा, उसको बोलते हैं माइक्रोस्कोपिक पार्ट ऑफ द सिस्टम. तो मैक्रोस्कोपिक के लिए, पूरे सिस्टम के लिए आप ये वाला यूज करोगे और छोटे से एक पार्ट के लिए आप ये वाला यूज करोगे. बट बोथ आर यूज्ड फॉर मैथमेटिकल कैलकुलेशंस. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डी क्यू? वही है, लेकिन स्मॉल अमाउंट है क्योंकि क्यू इज हीट एक्सचेंज फॉर द सिस्टम. सो डी क्यू विल बी वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ हीट एक्सचेंज क्योंकि वो एक छोटा सा टुकड़ा लिया जा रहा है सिस्टम का. अगर मानो मेरे पास एक ये वाला सिस्टम है, यहाँ पे गैस अगर मॉलिक्यूल्स है इसके अंदर गैस, लेकिन मैं सिर्फ यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट ले रहा हूँ, पूरा कंटेनर नहीं ले रहा हूँ. मैं बोल रहा हूँ कि पूरा गैस का अमाउंट नहीं ले रहा हूँ, बस मैं यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट ले रहा हूँ, ये वाला पोर्शन मैं बस ले रहा हूँ. राइट, अगर मैं ऐसा बोलता हूँ कि बस ये वाला एक छोटा सा पोर्शन लिया मैंने, इसके अंदर जो गैस मॉलिक्यूल्स है वो मेरा सिस्टम कहलाएगा. दैट मींस दिस ओनली दिस पोर्शन इज माय सिस्टम. तो उसके लिए मैं फिर dq लिखूंगा. आई विल नॉट राइट q इन दैट केस. सिमिलरली आई विल राइट du, आई विल राइट dw. तो अगर कोई भी सिस्टम के अंदर एक छोटा सा पार्ट है क्या और उसको हम लोग देखेंगे और पढ़ेंगे, तो उसके लिए हम लोग d वाले फॉर्म यूज करेंगे. dq, du, dw. तो पूरे सिस्टम के लिए डी नहीं यूज करना है, पूरे सिस्टम के लिए डेल्टा यूज करना है, और जो छोटा सा है पार्ट सिस्टम का उसके लिए डी यूज करना है. दैट इज वन थिंग दैट यू हैव टू कीप इन माइंड. अब नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट पोर्शन ऑफ दिस थिंग. आई टोल्ड यू डी का मतलब क्या है. छोटा सा अगर है तो हम लोग उसके लिए डी यूज करते हैं. राइट, and dw will be very a small amount of work done, du will be very small change in internal energy. yani chhota sa jo tukda liya gaya hai system ka uske liye jo bhi hum log cheeze padhenge unko small t small d small d se denote karte jaye. now one more thing that I have to keep in mind for this chapter because it's chemistry, we will be dealing with only pressure volume type of work. that means we are not considering electrical work or any other type of work here. बिकॉज कोई यहाँ पे चार्जेस के बारे में बात नहीं चल रही है, ना ही हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कर रहे हैं, ना ही हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी कर रहे हैं. तो वी आर नॉट डीलिंग विद एनी ऑफ दोस थिंग्स. वी आर ओनली डीलिंग विद कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन ऑफ गैसेस. सो वी आर डीलिंग विद प्रेशर वॉल्यूम टाइप ऑफ वर्क. सो वर्क अगर आपको बोला जाएगा इस चैप्टर में केमिस्ट्री में, तो वो सिर्फ प्रेशर वॉल्यूम टाइप का वर्क ही रहेगा. कोई अदर टाइप ऑफ वर्क, मैकेनिकल वर्क, इलेक्ट्रिकल वर्क, वी आर नॉट डीलिंग विद. ओके, now work done, mathematical representations or interpretations of work done. first, work done is represented by w. ye system pure system ke liye liya ja raha hai, iske liye w kar rahe hain hum log. dw is only for a small tukda, small part of the system. but abhi main dw nahi, abhi main w bol raha hu. that means it is for the entire system. So W is equal to minus P delta V, but this is only to be used when pressure is constant. Then minus P Q. Ha. So this is the convention. आपको यही use करना है. Chemistry है ये, इसके लिए. Chemistry और physics का पूरा अलग है convention और work done और thermodynamics का first law. इसके लिए आप chemistry में जब हो तब आपको ये वाली चीजें follow करनी है. इसके लिए मैंने अलग से लिख दिया note में. Please stick to this. Don't follow anything else. Because books में आप confused हो जाओगे. एक भी book देखना नहीं है. इसके लिए कमरा नाम इसके लिए. ओके, सो वर्क डन का फॉर्मूला इज माइनस पी डेल्टा वी, एंड दिस फॉर्मूला इज ओनली टू बी यूज्ड व्हेन द प्रेशर इज कांस्टेंट. सिमिलरली नेक्स्ट पार्ट, इफ प्रेशर इज नॉट कांस्टेंट,
तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, इंटीग्रल इंटीग्रल v1 टू v2 माइनस बाहर रहेगा इंटीग्रल के p dv। अब p अगर कांस्टेंट नहीं है तो p इंटीग्रल साइन के बाहर नहीं ला जा सकता है, इसके लिए उसको हम लोग इंटीग्रल साइन के अंदर ही रखा है हम लोगों ने, राइट। व्हाटएवर इज कांस्टेंट कैन बी टेकन आउटसाइड दिस इंटीग्रल साइन, व्हाटएवर इज नॉट कांस्टेंट कैन नॉट बी टेकन आउटसाइड द इंटीग्रल साइन, दिस इज कॉल्ड इंटीग्रल साइन। ओके, सो प्रेशर इज नॉट कांस्टेंट, तो आपको इस तरीके से वर्क डन निकालना है। थर्ड, वर्क डन इज जीरो इफ द वॉल्यूम इज कांस्टेंट। क्यों? अब dv जीरो हो गया, dv इज चेंज इन वॉल्यूम, अब कोई भी वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है तो डेफिनेटली dv जीरो है, जीरो मल्टीप्लाइड बाय p विल आल्सो बी जीरो, इंटीग्रल ऑफ जीरो इज आल्सो जीरो एंड दैट इज व्हाई वर्क डन इज जीरो इफ वॉल्यूम इज कांस्टेंट। फोर्थ वन, फॉर एन इररिवर्सिबल प्रोसेस, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है फोर्थ वन, फॉर एन इररिवर्सिबल प्रोसेस द वर्क डन इज डिफाइंड इन दिस वे, माइनस p एक्सटर्नल into v2 minus v1। ये p external क्या है? We know that for an irreversible process, this value is a constant value. For example, अगर irreversible compression कल देखा हम लोगों ने, तो उसमें जो block heavy वाला, बड़ा वाला जो block डाल रहे थे piston के ऊपर, वो block का मतलब होगा यहाँ पे p external, जो block का pressure होगा। That block का pressure will be termed as p external here. When we are putting that huge block on the surface of our piston in order to compress a gas. तो वो p external का मतलब है वहाँ पे कि जो block डाला था compress करने के लिए। अगर expansion की बात करें तो क्या हो जाएगा p external? अगर irreversible expansion हो रहा है मतलब मानो, तो irreversible expansion हो रहा है मतलब फिर से मैं draw करके समझा रहा हूँ। यहाँ पे मानो beaker है, gas है इसके अंदर, cylinder के अंदर। ये आपका piston है, ठीक है? ये आपका gas है। Now this piston is a movable piston. अब मुझे अगर expand करना है, मानो यहाँ पे कुछ छोटा मोटा ऐसा पत्थर रखा है, पत्थर, पत्थर, stone, है ना, पत्थर रखा है। किसके ऊपर पत्थर रखा है? Piston के ऊपर पत्थर रखा है। तो अभी ऐसा ये gas है present, piston के ऊपर पत्थर भी है और यहाँ पे gas है। अब मानो मुझे इरिवर्सिबल एक्सपेंशन कराना है इस गैस का, मैं पत्थर हटा दूंगा, है ना, मैं पत्थर हटा दूंगा। द मोमेंट आई रिमूव द स्टोन, कैन आई से द प्रेशर, एक्सटर्नल प्रेशर एक्टिंग ऑन द पिस्टन विल बी नथिंग बट इक्वल टू द एटमॉस्फेरिक प्रेशर दैट इज 180। बाहर तो प्रेशर 180 मान रहे हैं ना वो एटमॉस्फेयर का। यस सर। So the moment I remove the stone, I can see that the external pressure now acting on the piston is due to the atmospheric pressure only, because there is no stone present on the piston. And so the external pressure is 180 m, and now the piston will immediately move from this position to this position because the pressure has fallen down to 180 m. Why am I using the word fallen down? Because pehle stone ka pressure act kar raha tha. स्टोन जब हटा दिया तब प्रेशर अभी एक्सटर्नल प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर जो है वो एक्ट कर रहा है पिस्टन के ऊपर, उसको हम लोग बोलेंगे इस केस में कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर, वर्क डन विल बी अगेंस्ट दैट। व्हिच मींस दैट व्हेनेवर वी आर हैविंग एन इररिवर्सिबल प्रोसेस, चाहे वो एक्सपेंशन हो या कंप्रेशन हो, अगर प्रोसेस इररिवर्सिबल है तो प्रेशर हमेशा कांस्टेंट एक्सटर्नल होता है और उसको ही वर्क डन में लिया जाता है। So the word external is extremely important here. आप अगर किसी भी numerical में देखोगे कि आपको example में नहीं, numerical के अंदर external pressure के against बोल रहे हैं expansion हो रहा है, मतलब वो irreversible expansion है। और आपको irreversible word question में mention नहीं करेंगे, तो ये मत कह देना कि कहाँ है word लिखा हुआ irreversible, तो मुझे कैसे समझ में आएगा? समझ में आपको इसलिए आना चाहिए क्योंकि प्रेशर एक्सटर्नल बोल रहा है, जब भी एक्सटर्नल प्रेशर के हिसाब से एक्सपेंशन हो रहा है मतलब वो इरिवर्सिबल एक्सपेंशन है। ओके, कमिंग टू द फिफ्थ एग्जांपल, फिफ्थ फॉर्मूला फॉर वर्क डन फॉर अ रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस, ये स्पेशल केस है, आइसोथर्मल ऊपर से रिवर्सिबल। ध्यान से देखो, एक भी फॉर्मूला इधर से उधर नहीं होना चाहिए।
for a reversible isothermal process, the work done is given by this formula, right? Sir, एक मिनट थोड़ा ऊपर लो. N is the number of moles. तो अगर कुछ भी लिखा है मतलब आपको N number of moles ही मानना है. So don't expect me to write the meaning of N every time. एक बार मैंने भी बोल दिया मतलब number of moles ही रहेगा N. कोई भी आप सम करो, कोई भी आप सम टॉपिंग करो, कुछ भी करो, गैस लॉस करो, थर्मोडायनामिक्स करो, स्मॉल एन का मतलब हमेशा नंबर ऑफ मोल्स ऑफ गैस. टेम्परेचर इज कॉन्स्टेंट, सो उसको टी है. टी मतलब आइसोथर्मल प्रोसेस में जो टेम्परेचर है उसको टी मानेंगे. आर इज 8.314 जूल पर मोल केल्विन, इट्स गैस कॉन्स्टेंट. वी टू इज बराबर, समझ में नहीं आया. वर्क इक्वल टू प्रेशर इनटू वॉल्यूम क्यों किया? कौन सा work equal to minus P external into V2 minus V1. See, this is the formula or expression for work done. जो second वाला लिखा है मैंने. पहले ये आपको बताना चाहिए. Okay? This is a definition of work done. That is the first thing. ये क्या है? Definition of work done. Now, I am saying अगर process irreversible होगा. Irreversible अगर होगा, तो आपको fourth वाला formula use करना पड़ेगा. क्यों? क्योंकि उस केस में जो एक्सटर्नल प्रेशर है वो कांस्टेंट होता है. अब इरिवर्सिबल प्रोसेस में एक्सटर्नल प्रेशर कांस्टेंट कैसे हुआ वो मैंने समझाया था इस एग्जांपल के थ्रू. जैसे पत्थर जब हटा दिया मैंने यहां से तो इमीडिएटली वो प्रेशर अभी क्या हो गया? 1 atm हो गया. किस पे? पिस्टन पे. सो 1 atm इज माई कॉन्स्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर. अब एटमोस्फेयर का प्रेशर तो बदलेगा नहीं तो वो कॉन्स्टेंट है ना. So 1 atm is the constant value of external pressure which is acting on the piston. So that is the pressure against which my expansion is taking place. So वो 1 atm का value use करना पड़ेगा मुझे यहाँ पे P external के अंदर. Zero नहीं हो सकता क्या? Zero नहीं हो सकता है ना. अगर zero होगा तो atmospheric pressure नहीं होगा, फिर vacuum हो जाएगा. हो सकता है तुमको zero करना है तो vacuum में करो तो फिर पी एक्सटर्नल का वैल्यू जीरो हो जाएगा. बट कहने का मतलब यह है कि जो भी है वो वैल्यू कांस्टेंट है क्योंकि पत्थर हटाने के बाद पिस्टन के ऊपर एक ही प्रेशर लग रहा है, चाहे वो जीरो हो, वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, कुछ भी हो, लेकिन वैल्यू तो एक ही है ना. इज इट चेंजिंग? नो, द वैल्यू इज नॉट चेंजिंग. द वैल्यू इज अ कॉन्स्टेंट वैल्यू. वॉट इज दैट कॉन्स्टेंट वैल्यू? The constant value is the value of external pressure or atmospheric pressure if you are placing it atmosphere. If you don't want to place the system in atmosphere, agar aapko beaker vacuum mein rakhna hai, to phir ye 1 atm nahi hoga fir. Phir ye external pressure ho jayega 0 atm. That 0 atm is nothing but called vacuum. Okay, now is it clear? मतलब कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि 1 atm ही होना चाहिए. कुछ भी हो सकता है. मैंने बस एक एग्जांपल दिया कि अगर मैंने उसको ऐसे खुल्लम खुल्ला रखा है रास्ते पे या मेरे घर पे तो वो 1 atm ही लगेगा ना प्रेशर. इसके लिए मैंने 1 atm का एग्जांपल दिया. ऐसा नहीं है कि हमेशा 1 atm ही होना चाहिए. कुछ भी हो सकता है डिपेंडिंग ऑन द एक्सटर्नल प्रेशर. ओके, so next part is what isothermal kiya hum logon ne. So isothermal process ka work done ka ye hai, right? For a reversible isothermal process the work done is this. It is for reversible, not for irreversible. Irreversible ke liye to fourth wala use karna hai. Yaad rakho agar irreversible process hai to hamesha fourth wala hi aayega, chahe wo isothermal ho ya adiabatic ho, kuch bhi ho. Now see one more thing. In the fifth formula, if it is, but this formula is for an ideal gas, हाँ, ये आपको याद रखना पड़ेगा. हम लोग जो भी कर रहे हैं यहाँ पे ideal gas समझ के कर रहे हैं. कोई भी हम लोग real gas नहीं ले रहे हैं thermodynamics में. All are ideal gases. Now see, if I say V2 by V1, can I say because the temperature is constant in an isothermal process and the gas is an ideal gas, I can write this as P1 by P2 also, right?
सो अगर आपको क्वेश्चन में वॉल्यूम फाइनल और इनिशियल नहीं दिया है लेकिन प्रेशर्स के वैल्यूज दिए हुए हैं तो भी आप कर सकते हो, बिकॉज़ v2 / v1 will be same as p1 / p2. ये कैसे आया? ये इसलिए आया बिकॉज आइसोथर्मल प्रोसेस में या बॉयल्स लॉ के हिसाब से ये होता है हमारा एक्सप्रेशन. इसके हिसाब से हमारा ये आ जाएगा. सो हमेशा v2 / v1 ही लिखना है ऐसा जरूरी नहीं है. v2 / v1 को p1 / p2 भी लिख सकते हैं हम लोग इस फॉर्मूला के अंदर. ऑलराइट, सिक्स्थ वन. This is for a reversible adiabatic process. Okay. This is for a reversible adiabatic process. इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग. N is number of moles of the gas. R by gamma minus one is nothing but Cv. So ऐसा भी लिख सकते हैं हम लोग इस फॉर्मूला को. हाँ, ऊपर क्या है? Derivations as of now I'm not showing you. The derivations ke bhi requirement nahi hai. Sir, lambda ki kya kya value ho sakti hai? Gamma hai, wo lambda nahi hai. Sorry, sir, gamma ki kya kya value? Haan, wo sab niche likha hai. Ab ye comment pe daal dungi. Dheere dheere hum log mathematical kar rahe hain. This is called gamma. कुछ लोग इसको ऐसे भी लिखते हैं गामा को, बट आई राइट लाइक दिस. ऑलराइट, अभी किसी ने जो सवाल पूछा था उसका आंसर आ गया. प्रेशर जीरो नहीं हो सकता है क्या? तो मैंने बोला हाँ हो सकता है. उसको बोलते हैं फ्री एक्सपेंशन और एक्सपेंशन इन वैक्यूम. उसके लिए वर्क डन जीरो आ जाए. आप सिर्फ यही नोट्स फॉलो कीजिएगा, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे. फॉलो ओनली दिस, यू कैन सॉल्व एनी क्वेश्चन वंस यू आर थरो विद दिस पोर्शन. एट्थ वाला जेई एडवांस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. अब एट्थ वाला क्या है? देखो क्या है एट्थ वाला. The above two formulae are to be used in sequence. मतलब एक के बाद दूसरा इन सीक्वेंस फॉर एन इरिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस. इरिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस जब भी होगा तब आपको ये दो फॉर्मूले यूज करने हैं. क्यों ऐसा? इसलिए ऐसा कि जो टेम्परेचर T2 का वैल्यू है ना वो क्वेश्चन में दिया नहीं रहेगा. या तो T2 नहीं दिया रहेगा या फिर T1 नहीं दिया रहेगा. दोनों में से कोई एक तो दिया नहीं रहेगा. इसके लिए आपको पहले ये T2 या T1 का वैल्यू निकालना पड़ेगा ये फर्स्ट वाला फॉर्मूला यूज करके, ये वाला यूज करके. तो उसके बाद ही आप सेकंड वाला वर्क डन निकाल सकते हो. सर, वो सीवी क्या डिनोट करता है? Civil, yesterday we did know molar heat capacity at constant volume. Okay. एक मोल को एक डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर बढ़ाने में कितना हीट देना पड़ता है? That is called molar heat capacity at constant volume. हाँ, volume of the system को constant रखा है तो उसको बोलते हैं CV. Capital C देखते हैं आप लोगों के molar heat capacity. Molar heat capacity is what? The amount of heat that you need to provide to one mole of a gas to raise the temperature of the gas by just 1 degree Celsius. उसको बोलते हैं molar heat capacity, denoted by C, capital C. और नीचे V लिख दिया, मतलब वो तब मेजर किया गया था molar heat capacity जब volume of the gas constant था. अगर CP लिखा मतलब वो तब मेजर किया गया था जब प्रेशर ऑफ द गैस कांस्टेंट था.
ऑल राइट सी दिस एनआर टी टू बाई पी टू क्या है इट इज नथिंग बट इक्वल टू वी टू आइडियल गैस इक्वेशन से सिमिलरली ये एनआर टी वन बाई पी वन क्या है इट इज नथिंग बट इक्वल टू वी वन And what is this P2? It is nothing but the external pressure. Irreversible, है ना? तो irreversible का मतलब P2 is nothing but the external pressure. चाहे वो block का हो या one atmosphere हो, जो भी हो. Again, 10th one is very, very nice, important one for J. 10th में दो cases हैं. If there's a chemical reaction occurring in a closed container, पूरी तरह से sealed है, कोई movable piston वगैरह कुछ नहीं है. In that case, the work done will be zero, because the volume of the container is fixed. वॉल्यूम फिक्स मतलब डेल्टा वी जीरो तो वर्क डन वी जीरो ये केस वन है ये आसान केस टू देखो अ केमिकल रिएक्शन टेकिंग प्लेस इन एन ओपन वेसल वेसल पूरा खुला हुआ है सो देन द फॉर्मूला फॉर वर्क डन इज दिस What is temperature? Temperature is the temperature of the reaction, or we can say temperature of the external part. It is atmosphere. Atmosphere के बदले में आप बोल सकते हो external temperature. External temperature मतलब जिस environment में वो reaction हो रहा है उसका temperature. अभी ये मत लिखो ये तो ठीक है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स फॉर डिफरेंट प्रोसेसेस जस्ट आई एम शोइंग यू व्हाट आर द थिंग्स हियर आइडियल गैस है जैसे मैंने बोला है कुछ नहीं बोला है मतलब आइडियल गैस इक्वेशन से ही सब कुछ करना PV इज इक्वल टू कांस्टेंट फॉर आइडियल गैस एट कांस्टेंट टेंपरेचर P1 V1 इज इक्वल टू P2 V2 सर वर्क के जो 10 फॉर्मूले थे उसके बाद सही है ना इसके बाद सीधा ही हाँ सीधा यही है वर्क टर्न डिटेल में हो गया ना इसके अलावा और कोई टाइप का वर्क नहीं है ना हमारे सिलेबस में इसके लिए सारे 10 केसेस में मैंने कवर कर दिया हूँ कोई भी आपका वर्क टर्न पे क्वेश्चन आएगा तो 1 से लेकर 10 तक ही आपको यूज करना है और अगर फिर भी आपको लग रहा है कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है यूज नहीं कर पा रहे 1 से 10 तक एक भी केस अगर फिट नहीं हो रहा है Then same we have the generalized formula for work done. Use this one. हो सकता है ऐसा कोई question दे दे जेल में कि pressure कोई function of volume में दे दे. अगर pressure function of volume में आ जाए तो आपको फिर यही वाला formula apply करना है work done के लिए. There is no other possibility. Because वो integrate करने के अलावा फिर और कोई option बचेगा नहीं. तो ये आपका एक केस हो सकता है जो 10 वाले केसेस 10 केसेस में से जो फिट ना हो कब ऐसा होगा जब प्रेशर का वैल्यू वॉल्यूम के टर्म्स में रहेगा इफ प्रेशर इज अ फंक्शन ऑफ वॉल्यूम देन ओनली यू विल गो फॉर इंटीग्रेशन वो डेल्टा यू इंटरनल एनर्जी है ना डेल्टा यू इज नॉट इंटरनल एनर्जी डेल्टा यू इज चेंज इन इंटरनल एनर्जी हां सॉरी सॉरी डेल्टा भी हां ये ध्यान में रखना है नहीं तो गड़बड़ जाती है डेल्टा माने चेंज अब दिखाते हैं क्या क्या हो रहा है
यहाँ पे और एक चीज इम्पोर्टेंट है, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट, ऑलराइट, नाउ हाउ इज डेल्टा यू जीरो एंड हाउ इज डेल्टा एच जीरो? देखो डेल्टा यू जीरो होगा क्योंकि क्यू प्लस डब्ल्यू रहता है ना, और क्यू तो माइनस डब्ल्यू हो गया था, माइनस डब्ल्यू प्लस। हाँ तो वो कैसे हुआ? वही तो, वो कैसे हुआ? तो वो ऐसे हुआ कि हम लोग आइडियल गैस के साथ डील कर रहे हैं, as I said before. अब ऑलरेडी गैस लॉस में आपने पढ़ा है कि, और कल भी मैंने बताया था एक बार, कि अगर कोई आइडियल गैस रहेगा, अगर कोई आइडियल गैस रहेगा तो आइडियल गैस का अगर आप टेम्परेचर चेंज करोगे, आई रिपीट, अगर आइडियल गैस का आप टेम्परेचर चेंज करोगे तो उसकी काइनेटिक एनर्जी ही सिर्फ बदलती है, द पोटेंशियल एनर्जी डज नॉट चेंज। ये सिर्फ आइडियल गैस के लिए है, रियल गैस के लिए नहीं। सो आइडियल गैस के लिए अगर टेम्परेचर आप चेंज करोगे, इट्स काइनेटिक एनर्जी डेफिनेटली चेंजेस, बट द पोटेंशियल एनर्जी डज नॉट चेंज, बिकॉज in an ideal gas you don't have intermolecular forces of attraction, so automatically temperature change karne se intermolecular force of attraction to hai hi nahi, to kya karega Fogel, iske liye potential energy pe koi change nahi aayega, but for a real gas aisa nahi ho sakta hai, if it's a real gas then both kinetic as well as potential energies will change with change in temperature, because a real gas has intermolecular forces of attraction, so remember this. Since we are dealing with an ideal gas here, therefore we will focus only on the kinetic energy. The potential energy does not change. So can I say delta U is nothing but change in kinetic energy? It is delta K, because potential energy is constant. So delta U is nothing but delta K. Change in internal energy is only because of change in kinetic energy due to the change in temperature that has taken place. Right. ऐसा है। Now, kinetic energy तब change होती है जब temperature change होता है। अब isothermal process में temperature change नहीं है, तो obviously delta K is zero. If there is no change in temperature of an ideal gas, remember that the kinetic energy does not change. The kinetic energy depends only on temperature of ideal gas. So kinetic energy change होगा नहीं, क्योंकि temperature constant है। तो ऑब्वियसली डेल्टा यू भी जीरो आ गया। सर पी क्यों नहीं चेंज हो रहा? क्या पी क्या है? पी प्रेशर ना, प्रेशर चेंज होता है। आइसोथर्मल प्रोसेस में प्रेशर चेंज होता है, टेम्परेचर चेंज नहीं होता है। सर पोटेंशियल एनर्जी की बात करो। अच्छा अच्छा ओके ओके। नहीं नहीं देखो पोटेंशियल एनर्जी क्या है? पोटेंशियल एनर्जी इज ड्यू टू द बॉन्ड्स, जो बॉन्ड से ऑलरेडी प्रेजेंट इन द मॉलिक्यूल, एक तो ये, और ऊपर से इट इज ऑल्सो ड्यू टू द इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस, ये है पोटेंशियल एनर्जी। अब आइडियल गैस में ये तो होता ही नहीं है ना, इन एन आइडियल गैस यू डोंट हैव एनी इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स, दैट इज व्हाई यू आर कॉलिंग द गैस आइडियल, सो ऑटोमेटिकली ये पोर्शन है ही नहीं, तो उसमें क्या चेंज आएगा? अगर वो होता तो फिर चेंज आता टेम्परेचर के साथ साथ। अब रही बात इसकी, दिस डज नॉट चेंज विद टेम्परेचर, वो तो बॉन्ड बना ही हुआ है ना, बॉन्ड टूटा थोड़ी है, जो बॉन्ड एनर्जी, जो बॉन्ड पहले बना था अभी भी वो बॉन्ड बना है, आपने टेम्परेचर इतना भी नहीं दिया कि आपने बॉन्ड को तोड़ दिया है, बॉन्ड तोड़ दोगे तो वो फिर सिस्टम में बदल गया ना, दैट इज अ डिफरेंट केस, जब तक बॉन्ड्स टूटे नहीं है तब तक पोटेंशियल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आएगा, वैसे के वैसे बॉन्ड्स बने रहेंगे, because that does not change with temperature, bond to bond hi hai na, clear? ye clear ho gaya, potential energy kuch change nahi ho raha hai,
So potential energy will not change because bonds will remain same. The bonds will not undergo any cleavage or any kind of chemical reaction. एक गैस अगर है, गैस को अपने पास हीट किया है, तो क्या होगा? बस इतना होगा कि मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट बढ़ जाएगा, और तो कुछ होगा नहीं ना? क्योंकि आपने आइडियल गैस माना है, तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स वैसे ही बनेगी। सर हमने जो ये वाला जो फर्स्ट केस कर रहा है आइसोथर्मल वाला, वो आइडियल गैस के लिए ना? Everything, whatever we are doing is for ideal. Done के formula भी. Everything, everything, all. ये इस चैप्टर में रियल गैस का कोई रोल नहीं है. Thermodynamics and thermochemistry, but we are not dealing with real gases. Only and only ideal gases. So don't expect them to tell you in the question कि वो ideal gas है. वो by default thermodynamics का question अगर exam में है मतलब वो ideal gas ही है. तो इसके लिए change in kinetic energy नहीं है क्योंकि temperature constant है and that is why change in internal energy is also zero. So these are the things. Now, using the first law of thermodynamics, gas को heat किया ideal gas को, but अगर isothermal है, तो ये हो ही नहीं, यानी zero is equal to Q plus W, and that is why you get Q is equal to minus W, right? ये first law है ना, delta U is equal to Q plus W, उसमें delta U का value zero डाल देंगे, isothermal process के लिए तो आ जाएगा Q is equal to minus W. Alright. Don't worry, you go slowly, जैसे मैं जा रहा हूँ. Questions करेंगे तो clear हो जाएगा सर. फिलहाल जस्ट देखो उसको. अभी इतना लिखने के लिए time बर्बाद मत करो. What is H? That is not for today's lecture. H बाद में किया जाएगा. फिलहाल आप इतना याद रखो कि delta H भी zero है क्योंकि change in temperature के साथ साथ डेल्टा एच डिपेंड करता है. टेम्परेचर अगर चेंज नहीं करेगा तो डेल्टा एच भी जीरो ही रहेगा. सो देयर इज नो चेंज इन टेम्परेचर इन आइसोथर्मल प्रोसेस एज अ रिजल्ट ऑफ व्हिच देयर इज नो चेंज इन इट्स इंटरनल एनर्जी एंड ऑल्सो देयर इज नो चेंज इन एच. एच इज कॉल्ड एंथैल्पी. ओके, एच इज कॉल्ड एंथैल्पी. सो डेल्टा एच विल बी चेंज इन एंथैल्पी. So, अगर डेल्टा एच जीरो है मतलब क्या है वो टेम्परेचर कॉन्स्टेंट. टेम्परेचर अगर कॉन्स्टेंट है तो आपका एंथैल्पी भी कॉन्स्टेंट रहेगा, आपका इंटरनल एनर्जी भी कॉन्स्टेंट रहेगा. इसके लिए डेल्टा यू इज जीरो एंड डेल्टा एच इज ऑल्सो जीरो. एडियाबेटिक प्रोसेस नेसेसरी कंडीशन ये है क्यू इज इक्वल टू जीरो. Temperature is not constant. Please remember this. Adiabatic expansion causes cooling. मतलब क्या? अगर किसी गैस को आपने adiabatic process में expand किया है, तो final temperature will be less than the initial temperature. तो cooling बोलेंगे उसको. ठंडा हो रहा है. Delta U is equal to W. ये कैसे आया? फिर से first law of thermodynamics से आया. Delta U is equal to Q plus W. अब Q है ही नहीं, Q is zero. Adiabatic process के लिए Q is zero, so delta U is equal to W. For a reversible adiabatic process, this is one important formula. That is P V to the power of gamma is constant. तो ऐसे भी लिख सकते हैं P1 V1 to the power of gamma is equal to P2 V2 to the power of gamma. इसको थोड़ा ऐसे भी modify कर सकते हैं. आपको MCQs में आ सकता है which of the following expressions is correct for a reversible adiabatic process. Now, if I want to again convert this to a relation between volume and temperature, then what do I do? मतलब मुझे pressure को हटा के temperature और volume लाना है. वॉल्यूम तो ऑलरेडी है इसमें. आई विल यूज आइडियल गैस इक्वेशन दैट इज पी वन इज इक्वल टू एन आर पी वन बाय वी वन एंड पी टू इज इक्वल टू एन आर पी टू बाय वी टू. डाल दू यहाँ पे पी वन बाय पी टू का फॉर्मूला. अगर ये दोनों में डाल दूंगा पी वन बाय पी टू के फॉर्मूला के अंदर तो क्या हो जाएगा? एन आर कैंसल आउट हो जाएंगे. लेकिन हमारे पास तो डायरेक्ट है ना कि
That is not for reversible adiabatic process. हम लोग adiabatic process की बात कर रहे थे ना. Adiabatic process के लिए कर रहे हैं ना. अच्छा, you are saying हाँ भाई b1 by p2 is equal to t1 by t2, वही तो बोल रहा हूँ ना. लेकिन यहाँ पे volume constant नहीं है ना, ये भी तो देखना है. Volume is not constant. Adiabatic में क्या constant है? कुछ भी constant नहीं है. Isothermal में temperature constant होता है. Adiabatic में कुछ भी constant नहीं होता है. इसके लिए use कर रहे हैं हम लोग ये सब. अभी p1 by p2 डाल दो. मतलब adiabatic जो है उसमें energy conserved हो जाएगा ना, मतलब energy तो constant रहेगा ना, like. नहीं नहीं. The value of heat is zero. मतलब वो कोई बाहर मतलब से अंदर से बाहर से हीट नहीं आ रहा, अंदर से हीट नहीं आ रहा, बट टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं है. कांस्टेंट नहीं हो सकता टेम्परेचर ना, बिकॉज़ उसमें वर्क होगा ना, फिर वर्क डन होगा तो एनर्जी ट्रांसफर हो गया. आई टोल्ड यू एनर्जी कैन बी आइदर ट्रांसफर्ड इन द फॉर्म ऑफ वर्क और इन द फॉर्म ऑफ हीट. हीट नहीं है, यही गलती मत कर बैठना कि अगर हाँ अगर हीट नहीं है तो मतलब एनर्जी ट्रांसफर नहीं है. नो, डोंट मेक दैट मिस्टेक. हीट नहीं है मतलब एनर्जी ट्रांसफर नहीं है, ऐसा जरूरी नहीं है. वर्क देखना पड़ता है, अगर वर्क हो रहा है मतलब एनर्जी ट्रांसफर है. ऑलराइट, P1 by P2 डाल देंगे तो क्या जाएगा इसमें डालेंगे तो P1 by P2. अगर P1 by P2 के लिए मैं ये चीजें डाल दूं तो आई विल गेट Can I again modify this? Yes, I can. How? I will write this as T1 by T2. T1 by T2 is equal to Can I write this? So this is also a correct expression for a reversible adiabatic process. Any doubt? Also, अगर मुझे चाहिए कि मैं मतलब ये एक relation है. अब मुझे चाहिए pressure और temperature के बीच में. So I want to remove the volume part. Okay? I want to remove the volume. यानी V1 V2 दोनों को eliminate करना है. तो क्या करेंगे? Pressure temperature चाहिए मुझे. Look at this again, the first one, this one. तो P1 by P2 को रखूंगा मैं as it is. So P1 by P2. But V2 by V1 को मैं नहीं रह सकता, तो क्या करेंगे? अब वापस ऐसे कर सकते हैं. Now I can put the values of V1 and V2 in this manner. NR cancelled out. डाल देंगे. सो टी टू बाय पी टू राइट, ये वी टू के लिए है और वी वन के लिए क्या है? टी वन बाय पी वन. ऐसा आ जाएगा. अगेन आई कैन मॉडिफाई दिस. अगेन आई कैन मॉडिफाई दिस. How will I modify this? यहाँ पे P1 है, right? यहाँ पे P2 है. Can I say I can write this like this now? T2 by T1 to the power of gamma. Into P1 by P2 to the power of gamma.
राइट, कैन राइट लाइक दिस. Any doubt? इसको फर्दर मॉडिफाई कर सकते हैं अभी. P1 by P2. This is a part of 1 minus gamma. ये 1 है ना, कुछ नहीं मतलब ये 1 है. Is equal to T2 by T1 to the power of gamma. सर ये एडियाबैटिक प्रोसेस वाला ही तो हम लिखेंगे कब? अभी बस देख लो ना, अभी लिखने की जरूरत नहीं, बाद में लिख लेना. नेक्स्ट लेक्चर से पहले सारे फॉर्मूले लिख लेना, हो गया. नेक्स्ट लेक्चर विल बी नेक्स्ट वीक. राइट नाउ लेट्स सी इफ यू हैव एनी डाउट टू आस्क. सो कभी कभी ऐसा पूछते हैं व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट. तो अगर आपको ऐसा है ऑल ऑफ द अबव, ऐसा भी कोई ऑप्शन है, तो आपको फिर ऑल ऑफ द अबव वाला ऑप्शन चुनना पड़ेगा. राइट, फाइनली आई कैन राइट T2 बाय T1 इज इक्वल टू P1 बाय P2 होल्ड द पार्ट ऑफ 1 minus gamma by gamma. So this is the third expression. So ये भी correct है reversible adiabatic के लिए, ये भी correct है और ये भी correct है. जो tick mark किए हुए हैं वो सारे expressions हम लोग ने derive किए हैं. So this was important derivation, that's why I showed you कि कैसे derive करना है. Starting point कौन सा है? This is the starting point. This one is the starting point. So all things have been derived using ideal gas equation. All right. तो ये वाला पॉइंट वापस रिपीट करो ना, यहाँ पर T2 से आपने क्या किया? कौन सा वाला, लास्ट वाला कि सेकंड वाला? लास्ट में, लास्ट वाला. देखो अगर मैं मैथमेटिकली बोलूं x टू द पावर ऑफ 1 इज इक्वल टू y टू द पावर ऑफ m इनटू x टू द पावर ऑफ n, तो आई कैन से दिस इज नथिंग बट x टू द पावर ऑफ 1 माइनस n इज इक्वल टू y टू द पावर ऑफ m. Also, I can say x to the power of 1 minus n whole by m is equal to y. फिर इसमें तो कहाँ है सर, मतलब ये कैसे? हाँ, so y is equal to x whole to the power of 1 minus n upon m. तो वही किया है मैंने यहाँ पे. यहाँ पे x के बदले में हमारे पास p1 by p2 है, so x is playing the role of p1 upon p2. हाँ ठीक है. Now is it clear? Okay. Isobaric process, ये तो आसान है, pressure constant है, सीधा ये वाले formula आ जाएंगे. Now, किसी भी isobaric process में जो heat exchange होता है, that is called change in enthalpy.
What is change in enthalpy? It is that value of heat exchanged when the system is at constant pressure. Or rather, I should write like this. H delta H is equal to heat exchanged when the pressure of system is constant. यानी ये Q के बराबर कब होता है? Delta H is equal to Q. कब होता है ये? जब प्रेशर कांस्टेंट हो. इसके लिए मैं लिखा है फोर्थ पॉइंट देखो. वही है फोर्थ पॉइंट. सॉरी बस क्लोज्ड सिस्टम के लिए क्या? क्लोज नहीं, ओपन. क्लोज में तो वॉल्यूम कांस्टेंट है ना? सर बट देन पिस्टन वाला एग्जांपल में तो कांस्टेंट है. हां उसमें तो कुछ भी कांस्टेंट नहीं है. वो वाला एग्जांपल तो हम लोग कर ही नहीं सकते. मैं बोल रहा हूं ऐसा क्लोज मतलब पूरी तरह से सील्ड, तो उसमें वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया ना. हां सर. लेकिन प्रेशर कांस्टेंट नहीं होगा फिर? अगर केमिकल रिएक्शन हो रहा है तो प्रेशर कांस्टेंट नहीं होगा. बट अगर केमिकल रिएक्शन ऐसे किसी में हो रहा है जिसका ढक्कन बंद ना हो, यानी पूरा खुला हुआ हो, ओपन सिस्टम, तो प्रेशर एटमॉस्फेरिक लगेगा ना फिर. दैट इज अ कांस्टेंट प्रेशर फिर. सर फिर हम लोग मोल्स को क्यों नहीं कंसीडर कर रहे? कौन से मोल्स को? सर मोल्स भी तो लाइक रिड्यूस होंगे या फिर बढ़ेंगे. हां तो किया ना, इसके लिए तो वो फार्मूला दिया है, वो वर्क डन का ओपन सिस्टम में माइनस nRT किया ना, ये वाला. अच्छा ओके सर. हां वर्क मोल्स विल डेफिनेटली बी कंसीडर्ड बिकॉज़ यस्टरडे आई टोल्ड यू वर्क इज एन एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी. अगर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है तो मोल्स तो रहेगा ही ना उसमें. यस एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी वही होती है ना जो मोल्स पे डिपेंड करती है. तो वर्क इज एन एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी. ऑलराइट, आइसोकोरिक मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट है. अब वॉल्यूम कांस्टेंट कब होता है? अगर मैं बोलूं कोई रिएक्शन हो रहा है एक क्लोज वेसल के अंदर. नाउ रिमेंबर वन थिंग, whenever they use this word or container, vessel bole, container bole, reaction tank bole, kuch bhi bole, closed word agar bole, to by default samajh lena ki usme koi bhi piston nahi hai. To ye mat bolna ki question mein to diya nahi hai. Question mein agar diya nahi hai matlab piston nahi hai. There is no piston. Don't assume piston unless they have told you that there is a piston. Okay. अगर क्लोज वेसल है मतलब उसका वॉल्यूम फिक्स्ड है तो डेल्टा वी इज जीरो. सो डोंट एक्सपेक्ट कि पिस्टन है. कुछ नहीं बोला है मतलब पिस्टन नहीं है. ऑलराइट, नाउ अभी जो है वो न्यूमेरिकल्स के लिए काम आने वाला है. दैट इज फ्रॉम हियर फॉर्मूले रिलेटेड टू एन आइडियल गैस. These are the formulae which are related to an ideal gas. आप लिख लेना बाद में, फिलहाल लिखना नहीं है, बस मैंने लिख दिया है. Okay, these are the formulae that are related to an ideal gas. R is 8.314 joule per mole Kelvin. हाँ, one more thing. इससे मुझे ये याद आया. In this chapter, always use remember this. In this chapter, you have to use SI units. यानी energy के लिए joule ही use करना है, कुछ और use करना नहीं है. R के लिए 8.314 ही use करना है, 0.0821 use करना नहीं है. Pressure के लिए Pascal use करना है, atmosphere use करना नहीं है. So please remember this. All calculations will be done
by taking everything in its assigned unit. Okay, now comes this gamma. Gamma ke values aapko question mein kafi baar nahi dete hain, to aapko yaad rakhna padega. याद रखने का तरीका आसान है. अब गामा याद रखो ही मत. अब क्या याद रखो, आप सिर्फ हर गैस का सीवी याद रखो. आप हर गैस का क्या याद रखना है आपको, सीवी. क्यों ऐसा, देखो इससे क्या होगा. फॉर एग्जांपल अगर मैं तुमको बोलूं किसी गैस का सीवी इज इक्वल टू 3/2 R, बस और आपको कुछ बताया नहीं है. You just know that the value of CV for a gas is 3/2 R. Then, automatically by using this formula, that is the Mayer's formula. If you use the Mayer's formula, you can simply say CP minus CV is equal to R. So CP will be equal to CV plus R. डाल दो CV का value 3/2 R. 3/2 R plus R will give me 5/2 R. आ गया CP का value यहाँ से. याद रखना नहीं है, सिर्फ सीवी याद रखोगे. स्मॉल सी और स्मॉल मतलब कैपिटल, हमेशा याद रखो मोलार. ओके, मोलार नहीं सर, 9th और 10th में स्मॉल सी. 9th और 10th स्मॉल है ना, ये स्मॉल है. हाँ मतलब स्पेसिफिक है, स्पेसिफिक हीट है, फिर वो मोलार हीट नहीं है. तो अभी देखो अगर आपने कैपिटल सीवी याद रखा तो आपको ऑटोमेटिकली सीपी आप निकाल सकते हो यूजिंग दिस मेयर्स फार्मूला. और गामा कैसे निकालोगे, गामा के लिए भी फार्मूला है 8th वाला, सीपी अपॉन सीवी कर दो. एक बार आपका सीपी निकल गया तो 5/2 R अपॉन 3/2 R, सीपी बाय सीवी मैं कर रहा हूँ, आ गया 5/3. यानी गामा का वैल्यू क्या आ गया, गामा का वैल्यू आ गया 5/3. हो गया 5/3 को डिवाइड करोगे तो 1.66 ही आएगा. सो यू नीड नॉट रिमेम्बर ऑल वैल्यूज ऑफ गामा, जस्ट रिमेम्बर सीवी. ज्यादा काम वही चीज है, आप सीवी याद रखो तो ऑटोमेटिकली आप सीपी निकाल लोगे यूजिंग मेयर्स फार्मूला. और एक बार सीपी निकाल लिया तो सीपी अपॉन सीवी कर दोगे तो गामा आ जाएगा. ऑलराइट, so for a monoatomic gas, remember this, I'm underlining, okay, underlining this, I'm highlighting. जो highlight कर रहा हूँ वो याद करना पड़ेगा, इसका मतलब ये. For a diatomic gas, remember this value of CV. For triatomic and other polyatomic gases, this is the value of CV. बस याद रखो CV के value उस automatically CP आ जाएगा और gamma भी आ जाएगा. All right. सर तो सारे monoatomic gases के लिए gamma fixed है. Yes. For diatomic or triatomic. Of course. Yes. Oh, okay. तो ये तो ऑलरेडी बता दिया मैंने, जो नोट में लिखा है आज ही बता दिया. ऑलरेडी यू नो दिस, यू मस्ट हैव लर्न्ड दिस इन गैस लॉस. दिस रिलेशंस आर ट्रू ओनली फॉर आइडियल गैसेस. कौन से रिलेशंस, द अबव टू रिलेशंस. Above two relations are true only for ideal gases. अब इसका मतलब क्या है? ये bracket जो डाला है ना, ये वाला bracket, bracket के बाहर जो नीचे parameter लिखा है, वो constant होता है. If I write
टी आउटसाइड द ब्रैकेट दैट मींस टेंपरेचर इज कांस्टेंट, यहां पे भी वही है. सो जो पैरामीटर आपको दिखता है ब्रैकेट के नीचे बाहर, उसका मतलब होता है कि वो कांस्टेंट है, ये मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है. सो चेंज इन इंटरनल एनर्जी इज डी यू विद रेस्पेक्ट टू चेंज इन प्रेशर, दैट इज डीपी. चेंज इन इंटरनल एनर्जी विद रेस्पेक्ट टू प्रेशर इज जीरो. व्हाई? बिकॉज़ द टेंपरेचर इज कांस्टेंट. यहां पर टेंपरेचर कांस्टेंट है दिया है, और आपको तो मालूम है कि टेंपरेचर पे ही डिपेंड करता है सिर्फ इंटरनल एनर्जी ऑफ एन आइडियल गैस. सेम होल्ड्स ट्रू इन दिस वन. चेंज इन इंटरनल एनर्जी विद रेस्पेक्ट टू चेंज इन वॉल्यूम ऑफ आइडियल गैस इज जीरो बिकॉज द टेंपरेचर इज कांस्टेंट. बट फॉर रियल गैसेस दिस डू नॉट होल्ड गुड, बिकॉज रियल गैसेस में टेम्परेचर भले ही कॉन्स्टेंट हो, आपके इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन वगैरह वो सब हो रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली प्रेशर और वॉल्यूम पे भी फर्क आएगा. ओके, साइन कन्वेंशन ये है, अगर हीट सिस्टम अब्सॉर्ब करता है तो Q इज पॉजिटिव. इफ हीट इज रिलीज बाय द सिस्टम देन Q इज नेगेटिव. इफ इंटरनल एनर्जी ऑफ द सिस्टम इंक्रीजेस देन डेल्टा U इज पॉजिटिव. इफ वर्क इज डन बाय सिस्टम द वैल्यू ऑफ वर्क इज नेगेटिव. वेरी इंपॉर्टेंट कन्वेंशंस. If work is done on the system, the value of work is positive. Okay. So, आपको अगर question में बोल रहा है that 50 kilojoules of work has been done by the system, तो आप बोलोगे W is equal to minus 50 kilojoules because work has been done by the system. तो आपको साइन कन्वेंशन के साथ ही हमेशा वैल्यूज यूज करने हैं, प्लस हो माइनस हो जो भी हो, यूज द प्रॉपर साइन एंड देन यूज द फॉर्मूले लाइक डेल्टा यू इज इक्वल टू क्यू प्लस डब्ल्यू. यहाँ पे डब्ल्यू का वैल्यू जो है वो प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ ही डालना है, ऐसा नहीं कि सिर्फ मॉड्यूलस वैल्यू डाल देना है. अगर वर्क डन नेगेटिव है तो यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू डालना है. Sorry, for example, if the work done is minus 50, तो आप क्या डालोगे यहाँ पे? Q plus minus 50, ऐसे डालोगे. Okay. Next, during expansion, work is done by system. During compression, work is done on system. ये याद करना इसलिए पड़ेगा ताकि आपको ये याद रहे कि बाय सिस्टम है कि ऑन सिस्टम है, क्योंकि उसके हिसाब से साइन कन्वेंशन बदल जाएगा. नाइन्थ वाला तो मैंने ऑलरेडी बोल दिया, किसी भी टाइप के प्रोसेस के लिए दिस फॉर्मूला कैन बी यूज्ड फॉर वर्क डन. ओके, नाउ लेट्स डू वन क्वेश्चन. ये साइन कन्वेंशंस अब बाद में आप घर पेपर पढ़ लेना, फिलहाल मैं बता रहा हूं कि इस सब में क्या करना है. Let's do this question. क्या क्या देके रखा है, ये सब देके रखा है क्वेश्चन के अंदर. AB is reversible isothermal process. AC is reversible adiabatic process. ये सब देके आपको रखा है. Now see, choose the correct options. मतलब क्या? Multiple options are correct. पांच ऑप्शंस दे रहा हूं मैं.
सर क्वेश्चंस का भी नोट डाउन कर ले गाइस. हां सो व्हाई मैं बोल रहा हूं बिकॉज़ नाउ वी डोंट हैव टाइम लेक्चर्स टू गेट ओवर. ये क्वेश्चन हम लोग डिटेल में सॉल्व करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में. आप अभी थोड़ी देर के लिए ऊपर से दिखा सकते हैं कि कितने पेज छोड़ रहे हैं हम व्हाट्सएप पे. ओके ये टिपिकली जी एडवांस का क्वेश्चन है. सो वी हैव टू डू दिस क्वेश्चन वेरी प्रॉपर्ली. ओके सो इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल सॉल्व क्वेश्चंस. इन द नेक्स्ट लेक्चर फुल लेक्चर में वी विल सॉल्व different types of questions so that you are thorough with the concepts. Aap formula padh ke aao, formula learn karke aao jo aaj formula kiye. Okay. At what time is your next lecture starting today? Anybody has doubt in isocodic process? Someone asked, why is work done zero in isocodic? Dekho, isocodic mein delta V is zero, volume is constant. So work done will be what? Ye hota hai work done. Delta V zero matlab dV bhi to zero hi hai, koi bhi change nahi hai volume mein. So zero ka integral hoga kya? Zero. सर आप नोट्स भेज दीजिएगा. हाँ वो तो मैं भी भेज दूंगा. एंड वन मोर पर्सन आस्क कि वो एक्सपोनेंट्स का, तो एक्सपोनेंट्स का क्लियर हो गया जिसने पूछा था. वो पावर किसने पूछा ना लॉग के बिना कैसे कर सकते हैं, तो मैंने दिखा दिया वो लॉग के बिना कैसे कर सकते हैं. ओके अच्छा अच्छा वैसे ये बता दिया, ये इससे एक चीज ज्यादा गई. आप ये कुछ वैल्यूज लर्न करके आओ, मैं भी कुछ वैल्यूज लिख के दे रहा हूं यहाँ पर. These you have to know. ये आपको याद करने हैं. Not only for this chapter, you will need this for three more chapters in future. तभी से learn कर लो. नेक्स्ट लेक्चर में आने से पहले ये वैल्यूज लर्न करके आना. वो लॉग 11 है ना बंदे. हाँ लॉग 11. अब कोई अगर ये पूछेगा कि हाउ टू कैलकुलेट लॉग 15, तो सीधा ऐसे करो लॉग 5 प्लस लॉग 3. लॉग 5 कैसे कैलकुलेट करेंगे? लॉग 10 माइनस लॉग 2. तो ये सब आपको आना चाहिए. आई होप यू ऑलरेडी हैव डन लॉगरिथम्स इन मैथमेटिक्स. So log 5 कैसे आएगा? log 10 minus log 2. Okay. तो ऐसे आप करोगे तो आपको log 15 का वैल्यू आ जाएगा.
कोई पूछेगा व्हाट इज द वैल्यू ऑफ लॉग 100, तो आई कैन राइट दिस एज लॉग 10 स्क्वायर. इसको लिखते हैं 2 लॉग 10, दैट इज 2 मल्टीप्लाइड बाय लॉग 10. लॉग 10 इज 1, यहां पे दिखाया मैंने अभी, लॉग 10 इज 1, सो 2 इनटू 1 दैट इज 2. तो ये सब आपको पता होना चाहिए, बेसिक्स ऑफ लॉगरिथम्स. All right, thank you. The next lecture, we'll solve questions. Come prepared with the formulae and log values. Thank you, sir. And yes, one more thing. Today from 1 p.m. till 5 p.m., I'll be available in Kharga Center. So people who want to come can come for doubts.